तेरी खांसी नहीं ठीक हुई बाबू। दवाई मैं भूल गया आज लानी तेरी है। मैं कल पक्का लेके आऊँगा तेरी दवाई। मैं तेरे को दवाई खिलाऊंगा बिस्किट में लड्डू बना के। हाँ तेरे को खांसी हो रही, तूने कबूतर खा रखे ना। गंदे बच्चे, कबूतर भी तेरे आजकल वो मारते हैं क्या, पंजे मारते हैं अपने हैं। कबूतर पंजे मार रहे थे ना तेरे 2 दिन पहले। हाँ और खाया कर उन्हें। नहीं बाबू, बाबू छोटे छोटे हैं वो तो, बहुत सीधे होते हैं वो। बिल्ली आती है वो आँख बंद करता है और सोचता है कि मैं छुप गया, और बिल्ली खा लेती है उसे। चल तू खा ले रोटी, शाबाश। ये वाली भी खा। मोती भैया, हाँ शाबाश खा ले। देख तेरे दोनों के दोनों बाउल भरे हुए पानी के। हाँ ये भी खा। हाँ खा ले खा ले खा ले, शाबाश मोती। उधर गिरा दिया तूने नीचे। चल पहले ऊपर वाली रोटी खा ले, फिर नीचे वाली खा लिया हुआ है वो जो तूने गिरा दी। आज तो तू चबा भी नहीं रहा, नंदी महाराज की तरह निकल रहा। ये भी खा, उठा इसे। अरे बाबू खा ले, इधर आ, यहाँ इधर इधर आ।